अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका दोस्त उसामा हनीफ। आज मैं आपके लिए एक सिंपल ट्रिक लेके आया हूं एंड्रॉयड यूज़र के लिए। आज मैं आपको 3 सिंपल ट्रिक्स बताऊंगा और मोबाइल यूज़र को पता होनी चाहिए। कीबोर्ड यूज़ करते हुए जब भी तो आपको चलो कोई चलते हैं वीडियो की सेंटेंस तरफ। पूरा कट करना हो ना, तो क्रॉस को दबा के ना ऐसे उसको लोअर केस में स्लाइड कर देंगे, तो जो सारा होगा वो सारा कट जाएगा। ये देखें जैसे कट रहा है, ये ऐसे। ये चीज़ सेकंड ट्रिक ये है भाइयों, दोबारा लिखने दो मुझे। ये पेस्ट किया, तो जो भी आपको पर्टिकुलर वर्ड आपने बड़ा करना हो ना, उसको डबल टैप करें, और जो नीचे ये कीबोर्ड में एरो बना हुआ है इसको डबल टैप करेंगे तो वो वर्ड ऑटोमेटिकली बड़ा हो जाएगा। और अगर आपको दूसरा टाइपिंग बार को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करना हो, तो जस्ट स्पेस बार को ना एक जगह से राइट और लेफ़्ट स्लाइड करते जाएं, वो ऑटोमेटिकली एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हो जाएगा। और इस तरह की मज़ीद ट्रिक्स को जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू।